हेलो किड्स, वेलकम टू माय चैनल। आज बच्चों हम सीखेंगे साउंड ऑफ आई। इससे पहले हमने सीखा था साउंड ऑफ ए और ई। आज सीखेंगे आई। तो स्टार्ट करते हैं बच्चों, साथ में पढ़ते जाइए। FIT फेट, BIT बेट, BIN बिन, SIN सिन, TIP टिप, ZIP जिप, SIP सिप, DIG डिग, HIT हिट, LIT लिट, PIT पिट, KIT किट, FIN फिन, TIN टिन, WIN विन, PIN पिन, HIP हिप, NIP निप, SIT सिट, DIP डिप, BIG बिग, FIG फिग, WIG विग, HIS हिज, SIX सिक्स, MIX मिक्स, PIX पिक्स, FIX फिक्स। तो बच्चों आज हमने सीखा साउंड ऑफ आई।